दी गई है और यहाँ से फोड़ना चालू भी कर दिया। देख सकते हैं आप, यहाँ से भैया फोड़ रहे हैं। फिर भैया काम करने में लाइट का नल का काम करना सबसे खतरनाक चीज़ से वॉल कटिंग करना होता है। बाकी इतना नॉर्मली है, क्योंकि धूल मिट्टी बहुत उड़ती है इसमें। छेनी हथौड़े चलाना पड़ते हैं। Done.